नमस्कार दोस्तों, आपका अपना YouTube चैनल लीगल आयुर्वेदा पर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको जेडेक्स सिरप की पूरी जानकारी देने वाला हूं। इस सिरप का उपयोग, डोज और दुष्प्रभाव सभी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाला है। बने रहें आप वीडियो पर, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा इसी तरह की जानकारी मिलती रहेगी। दोस्तों, जेडेक्स सिरप सूखी खांसी के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। इस सिरप में दो अलग अलग तरह की फार्मूला का मिश्रण है, जैसे क्लोरफेनेरामाइन मॉलिएट और डेक्सट्रोमेथोर्फान हाइड्रोब्रोमाइड। दोस्तों, जेडेक्स सिरप गले में होने वाले खराश और जुकाम, फ्लू, एलर्जी, गले में इरिटेंट सभी समस्याओं को दूर करने में बेहद लाभदायक है। दोस्तों, जेडेक्स सिरप सूखी खांसी और शुष्क खांसी को दबाता है। दोस्तों, यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है। जेडेक्स सिरप आमतौर पर कुछ मिनटों के भीतर काम करना शुरू कर देता है और इसका प्रभाव घंटों तक बना रहता है। दोस्तों, जेडेक्स सिरप का डोज उम्र और रोगी की अवस्था के अनुसार निर्धारित की जाती है। वैसे तो इस दवा को यंग लोग 10 ml की मात्रा में दिन में 2 बार खाना खाने के बाद ले सकते हैं। बच्चों में इस सिरप का डोज कम रहेगा, उसके लिए आप चिकित्सक से सलाह लेकर सेवन करें। बुजुर्ग लोग में इस सिरप का डोज 10 ml ही रहेगा। दोस्तों, आपको बता दूं कि आप कोई भी दवा का उपयोग करें सबसे पहले चिकित्सक से सलाह जरूर लें, क्योंकि रोगी की आयु और अवस्था के अनुसार कोई भी दवा का खुराक निर्धारित की जाती है। दोस्तों, जेडेक्स सिरप का उपयोग गर्भवती महिलाएं एवं स्तनपान कराने वाली महिलाएं चिकित्सक से सलाह लेकर ही करें। अन्य गंभीर बीमारी से ग्रस्त रोगी जेडेक्स सिरप का सेवन चिकित्सक से सलाह लेकर करें। दोस्तों, जेडेक्स सिरप के सेवन से कभी कभी दुष्प्रभाव भी देखने को मिल सकता है, जैसे कि उल्टी, घबराहट, भूख में कमी, चक्कर आना, सिर दर्द, सीने में जलन, उल्टी। इस तरह की समस्याएं इस सिरप को लेने के बाद आती है तो आप तुरंत ही नज़दीकी चिकित्सक से सलाह लें। दोस्तों, जेडेक्स सिरप के सेवन से आपको भरपूर लाभ देखने को मिलेगा। आप इस सिरप का सेवन जरूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इस सिरप के सेवन से आपको कैसा लगा। दोस्तों, वीडियो में बताई गई जानकारी आपको थोड़ा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर भी करें, ताकि जानकारी दूसरे भाई बहनों को मिल सके। मिलते हैं आपसे इसी तरह की नई वीडियो के साथ में।